अस्सलामुअलैकुम मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन, मैं वसीम अब्बास जौनपुर ऑफिशियल यूट्यूब चैनल की तरफ से देखने वाले तमाम मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन को खुशामदीद कहता हूँ। दोस्तों, आज की जो हमारी वीडियो है, जो हमारे घरों में इस्तेमाल होने वाली ये जो इस्त्री होती है, इसका जो ये हैंडल होता है, अगर ये टूट जाए तो इसको आप कैसे तब्दील कर सकते हो। तो आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप इस हैंडल को कैसे तब्दील कर सकते हो। तो हमने लिया है ये अलकरम की कंपनी का एक हैंडल, जो कि अच्छी क्वालिटी में है और इसका वज़न भी थोड़ा ज़्यादा होता है। तो इससे एक हल्की क्वालिटी का भी होता है और उसका वज़न इससे थोड़ा सा कम होता है। तो आज की वीडियो में हम इसको तब्दील करेंगे। वीडियो बनाने का मकसद ये है कि ये कोई मुश्किल काम नहीं है, ये आप भी तब्दील कर सकते हो मेरी वीडियो को देखकर। तो उससे पहले मेरी आपसे एक छोटी सी गुजारिश है कि अगर अभी तक आपने मेरे चैनल जामपुर ऑफिशियल को सब्सक्राइब नहीं किया तो मैं आपसे रिक्वेस्ट करता हूं कि आप मेरे यूट्यूब चैनल जामपुर ऑफिशियल को सब्सक्राइब कर दें और साथ में बेल आइकन को भी हल्का सा प्रेस कर दें, ताकि मेरी हर नई वीडियो आप तक पहुंचती रहे और मुझे आपकी सपोर्ट भी मिलते रहे। तो शुरू करते हैं हम अपनी वीडियो को। तो ये यहाँ से भी टूटा हुआ था, तो कस्टमर ने इसको यहाँ पर सुलेशन टेप लगाई हुई थी, मगर उसका कोई फ़ायदा नहीं हुआ, ये बिल्कुल भी वर्क नहीं कर रहा। तो हम ये इसका न्यू हैंडल लगाएंगे। तो सबसे पहले तो हमें जो इसके नट लगे होते हैं उनको खोल लेना है। कुछ नट लगे होते हैं यहाँ पर, ये दो नट लगे हुए हैं, एक यहाँ पर लगा हुआ है और एक यहाँ पर लगा हुआ है। तो हम इनको खोल लेते हैं। एक हमने यहाँ से खोल लिया और एक हम यहाँ से खोल रहे हैं। और एक नट लगा होता है इधर यहाँ पर, ये आपको नज़र आ रहा होगा, इसको भी हमने खोल लिया है इसका नट। अब यहाँ पर इसके कनेक्शन हैं, इन कनेक्शन को भी हमने खोल लेना है। ये इसकी लाइट का कनेक्शन है, एक कनेक्शन यहाँ पर है और एक कनेक्शन दरमियान में है, ये इसकी लाइट का कनेक्शन है, और ये इसका करंट का और न्यूट्रल का कनेक्शन है। तो हमने इनको भी खोल लेना है। अब इसकी हमने जो इसकी करंट वाली केबल है ये अब अलग हो गई है। अब हमने ये लाइट निकाल लेनी है। अब जो इसका दस्ता है ना, अब ये आराम से निकल आएगा। ये देखिए, अब इसका दस्ता हमने अलग कर लेना है और इसी की जगह पे हमने अब ये वाला लगाना है। तो इसकी जो ये स्लीव्स है ये हमने उतार लेनी है, क्योंकि इस केबल को स्लीव्स लगी हुई हैं। तो उसके लिए हमने यहाँ से पहले इसका जो पेच है इसको हमने यहाँ से खोल लेना है, क्योंकि ये जेन्युइन दस्ता नहीं है, इसको हमने बड़ी एहतियात के साथ ओपन करना है। अब इसकी प्लेट को निकाल के इस तरह की अंदर की पोजीशन भी देख लेते हैं कि इसकी अंदर की पोजीशन क्या है। तो यहाँ पर तो हमारा केबल का कनेक्शन होता है, और जो ये चीज़ है ना, यहाँ से हमारा वॉल्यूम सेट होता है। जैसे हम बिस्तरी को 1 2 3 4 5 6 पर इसके वॉल्यूम को जो है ना हम सेट करते हैं। तो यहाँ पर आप इसकी सफाई भी कर सकते हो।
सफाई करने के बाद जो इसकी ऊपर वाली प्लेट है इसको आप दोबारा से लगाकर ऐसे, और इसके चारों साइडों को आप चेक कर रहे हो कि ये चारों साइडों से बिल्कुल प्रेस है, इसका लेवल जो है ना बिल्कुल वो सेट होना चाहिए। तो इसको आप नीचे रख कर इसका लेवल सेट कर लें। फिर उसके बाद जो ये हैंडल है, इस हैंडल को आप लगा लो। तो जो ये रॉड लगा हुआ है ना, तो इसके ऊपर ये जो निशान लगा बना हुआ है ये वाला, ये रॉड आपने इसमें फिक्स कर देना है। इसमें फिक्स कर दिया है ये। अब हम इसको चेक करेंगे कि ये रॉड बिल्कुल इसमें फिक्स है भी या नहीं। तो ये हमें महसूस हो रहा है कि अब इसमें रॉड बिल्कुल फिक्स हो गया है। तो अब हम इसके जो नट हमने खोले थे वो हम सबसे पहले तो इसके नट लगा लेते हैं। ये हमने यहाँ वाले नट इसके लगा दिए हैं। अब हमने करना है इसका कनेक्शन। तो सबसे पहले तो हम लगा देते हैं इसकी लाइट। ये हमने दरमियान में लगाना है, इसका जो छोटा नट है। ये जैसे जैसे हमने खोला था हम इसको वैसे ही हमने लगाना है। अब ये लाइट का कनेक्शन और ये वाला ये हमने एक साथ करना है। ये इस तरीके से, ये हमने इस तरीके से इसको लगा देना है। अब इसको कनेक्शन करने के बाद जो ये लाइट है, ये हमने लाइट इस जगह पर रखनी है। ये यहाँ पर, ये यहाँ पर ऐसे आ जाएगी। तो अब हम इसको चेक कर लेते हैं। ये लाइट ऑन हो गई है, ये आपको नज़र आ रही होगी। ये इसकी लाइट ऑन हो गई है। ये मैंने यहाँ से अब कनेक्शन लगा दिया है। अब मैं इसको बंद कर रहा हूँ। ये देखिए अब लाइट बंद हो गई है। तो ये इसका तरीका था लगाने का। ये इसका जो वॉल्यूम है आप यहाँ से सेट कर सकते हो। तो ये दोस्तों कोई मुश्किल काम नहीं होता, बस थोड़ी सी एक टेक्निक होती है। तो अब इसकी जो बैक वाला कवर है हम वो भी लगा लेते हैं। इसको हमने यहाँ पर सेट करना है। और इसको हमने यहाँ पर सेट कर देना है।
इसको चारों साइड से प्रेस करने के बाद जो इसका ये पेच है इसको हमने अच्छी तरह से कस देना है। इसके पेच को हमने अच्छी तरह से ऐसे बिल्कुल टाइट कर देना है। टाइट होने के बाद जो ये इसका ये क्लिप था इसको हमने यहाँ पर लगा देना है। दोस्तों बस इतना सा काम था जो ये हो गया है। तो मेरी वीडियो देखने का बहुत बहुत शुक्रिया। अगर मेरी वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर कीजिएगा। तब तक दीजिए इजाज़त, मिलते हैं नई वीडियो के साथ। आपका दोस्त वसीम अब्बास।